हेलो, नमस्कार जी। मेरा नाम श्वेता श्रीवास्तव है और मैं बिहार बेतिया की रहने वाली हूँ। मैं बोल सुन नहीं सकती, ये मेरा साइन नेम है। आज से लगभग 5 साल पहले की अगर मैं बात करूँ तो मेरे शरीर में बहुत सारी बीमारियों ने मुझे घेर रखा है। मुझे बीपी की प्रॉब्लम है, बॉडी पेन्स, मुझे नी पेन और बैक पेन मुझे बहुत ज़्यादा रहता है। जब भी मैं काम करती हूँ तो हमेशा मेरे को सांस चढ़ने की दिक्कत रहती है, आँखों से कम दिखता है, कमज़ोरी रहती है, पूरे शरीर में दर्द रहता है। इसके साथ साथ मैं इन बीमारियों को पिछले 5 साल से झेल रही हूँ। कई डॉक्टरों की मैंने मेडिसिन इस्तेमाल कर ली हैं, बट हमेशा ही मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। फिर मेरे हस्बैंड ने मुझे वैदिक न्यूट्रिशन के बारे में बताया, बट मैंने एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन उनके बार बार बोलने के बाद मैंने वैदिक को एक्सेप्ट किया। उन्होंने मुझे बताया कि ये शरीर में क्लींजिंग करता है, शरीर में जितनी भी हमारे टॉक्सिन्स हैं, हमारे शरीर में से सारी गंदगी को बाहर करता है और जितनी भी बीमारियां हैं उन सभी बीमारियों को ख़त्म करेगा। मैंने लगातार 10 दिन तक इस्तेमाल किया, वाकई में शौक हो गई। मेरा बीपी 80 पे आ गया। प्लस मैं जब भी काम करती हूँ मेरे को अब थकान महसूस नहीं होती है। प्लस मेरा सिर में दर्द नहीं रहता है। देखो, ये है वैदिक, बिल्कुल 100%। मैं इसको देखकर, मैं इसको खाकर महसूस करके बहुत संतुष्ट हूँ। मैंने बीपी की गोली लगातार रखी हुई है, बाकी मैंने सब मेडिसिन बंद कर दी हैं। थैंक यू सो मच वैदिक, थैंक यू।